नमस्कार दोस्तों, कनास फार्मिंग से मैं आनंद। आपको पिछली वीडियो में हमने आरडी गोट फार्म का वीडियो आपके सामने जो प्रस्तुत किया था, उसको आप लोगों ने जिस तरह से पसंद किया, सराहा, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। पिछले वीडियो में जो हमारे मित्रों ने उसे पसंद किया, उसके बाद उन्होंने कुछ प्रश्न भी हमारे सामने पूछे थे उस वीडियो में। आज हम उन प्रश्नों का निराकरण करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। हम फिर से मुलाकात करने जाएंगे इस आरडी गोट फार्म के ऑनर राजेश झारिया जी से। वो अपने बताएंगे, मतलब जो समस्याएं थी पिछले वीडियो में हमारे भाई एवं बहनों को, वो आज राजेश झारिया जी उसका निराकरण करेंगे। तो चलिए मिलते हैं राजेश झारिया जी से। राजेश झारिया जी, पिछले वीडियो को जो रिस्पांस मिला, पिछला वीडियो जो हमने अपलोड किया था उसको जो रिस्पांस मिला, उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? बहुत बहुत बधाई आपको जो है आनंद जी, और कनास वीडियो वालों का जो है मैं तहे दिल से आभार हूँ। और साथ साथ जो मेरे चाहने वाले मेरे मित्र हैं, जिन्होंने जो है मेरी पहली वीडियो को जो है सर आँखों पर बिठाया और उसका जो है फ़ोन के द्वारा मेरे को जो है बहुत प्रकार से बधाई मिली कि आपका जो गोट फार्म है वो स्थिति को देखते हुए बहुत अच्छा है, कम लागत वाला है। और इस प्रकार से जो है आप सभी का प्यार देख करके और मैं जो है बहुत खुश हूँ आनंद जी। अच्छा सर, तो पिछले वीडियो में कुछ क्वेश्चन भी आए हमारे सामने, हमारे दोस्तों ने पूछे गोट फार्मिंग को लेकर। तो पहला क्वेश्चन हमारे सामने ये आया था सर कि हम जो शुरुआत करें गोट फार्मिंग की, वो कैसे करें, देसी नस्ल से या हाइब्रिड नस्ल से? तो उसका जवाब आप बताएंगे अपने दोस्तों भाइयों को? हाँ आनंद जी, यह प्रश्न जो है मोबाइल के द्वारा मुझे भी जो है कम से कम 1,500-2 हज़ार मेरे मित्रों ने मुझसे मोबाइल के द्वारा पूछा कि राजेश जी जो है हम गोट फार्म शुरू करना चाहते हैं। तो हमारे समझ में ये नहीं आ रहा है कि हम देसी शुरुआत करें कि हाइब्रिड नस्ल से शुरुआत करें। तो उन दोस्तों को, मित्रों को मेरा यही कहना है आनंद जी कि आप जो है स्वयं की व्यवस्था अर्थात पूंजी को देखते हुए जो है आप कार्य कीजिए। हाइब्रिड करना है तो आप हाइब्रिड कर सकते हैं, उसमें भी जो है अच्छा फ़ायदा है। हाइब्रिड में ये होता है कि जो देसी बकरियां होती हैं उनके अपेक्षा हाइब्रिड जो नस्ल होती हैं वो जो है महीने 2 महीने पहले जो है अच्छे से तैयार हो जाती हैं। और जो देसी हैं, हमारी जो देसी नस्ल की बकरियां होती हैं, उनको जो है प्रोग्रेस देने में थोड़ा सा समय लगता है। यदि हमारे पास पूंजी भरपूर है, पूंजी की कमी नहीं है, तो हम जो है महंगी बकरियां जैसे सिरोही नस्ल की हो गई और क्या नाम से बीटल प्रजाति की हो गई, और एक इंग्लैंड बोर जिसको कहते हैं अफ्रीकन बोर नस्ल की होती है, उनको जो है रख सकते हैं। हाँ सर, तो हमारे भाइयों ने ये भी पूछा था कि यूट्यूब में जो वीडियो अपलोड किए जाते हैं, बनाए जाते हैं, उसमें सच्चाई कितनी होती है? तो हमारे भाइयों ने ये भी हमारे सामने क्वेश्चन किया कि आपकी इस वीडियो में सच्चाई कितनी है। तो आप इस बारे में कुछ जानकारी देना चाहेंगे अपने भाइयों को? आनंद जी, जहाँ तक सच्चाई की बात है तो और दूसरे की वीडियो के तो हम कुछ नहीं कह सकते, लेकिन हमारा जो ये कनास फार्मिंग से जो ये वीडियो अपलोड होता है उसमें जो है 100% 100% जो दिखता है वही जो है हम अपने मित्रों को दिखाते हैं। जो आरडी गोट फार्म के बारे में जो पहले वीडियो जो लोड किया गया है उसमें जो है 100% सच्चाई है कि वास्तव में जो है वह लड़का जो है एक शिक्षित बेरोजगार है और किस प्रकार से जो है वह एक अपने पुराने से घर में जो है अपना गोट फार्मिंग शुरू किया है और उसको जो है करते करते जो है किस प्रकार से वह प्रगतिशील जो है वह फार्म हो चुका है। और जो आज जो वीडियो दिखा रहे हैं वह भी जो है आपको 100% सत्यता पर ही आधारित है। हम जो है अपने मित्रों को जो जानकारी देते हैं वह अपने स्वयं के अनुभव पर जो है आधारित वह जानकारी होती हैं, और जो है हम किसी को किसी प्रकार से जो है झूठा आश्वासन या झूठा जो है प्रचार प्रसार करना हमारा ध्येय नहीं है। हम सिर्फ अपने अनुभवों को ही जो है अपने मित्रों के साथ साझा करते हैं। हाँ सर, हमारे भाइयों ने ये क्वेश्चन भी किया था कि इसमें सफलता की संभावना और लाभ मिलने का समय जो है वो कब तक है, कितनी अवधि, इस बारे में पूछा गया था हमारे भाइयों द्वारा। तो क्या आप उनको जानकारी देंगे इस बारे में? आनंद जी, बकरी फार्म तो खोलना आसान है, बकरी फार्म खोला जा सकता है, लेकिन मैं जो है मित्रों को यही जवाब दूंगा कि बकरी फार्म अगर करने का शौक़ है आपको तो आप कीजिए, और इसमें लाभ भी है। लेकिन एक बात विशेष इसमें ध्यान रखने वाली बात रहती है कि हम यदि पोल्ट्री फार्म खोलते हैं तो एक पोल्ट्री फार्म अर्थात मुर्गा पालने का जो है अगर व्यवसाय अपन शुरू करते हैं तो अपने को चूजे डालने के बाद 40 दिन 30 दिन 40 दिन बाद जो है हमको पैसा मिलना शुरू हो जाता है। लेकिन बकरी का धंधा ऐसा है, व्यवसाय ऐसा है कि इसमें जो है
दीर्घकालीन फायदे होते हैं, अर्थात कम से कम हमको साल भर के बाद ही जो है इस व्यवसाय में कुछ लाभ हो सकता है। इसलिए मित्रों से मेरा जो है यही अपील है कि वे बकरी फार्म खोलें ज़रूर, लेकिन इस बात का भी ध्यान रखें कि जो वो काम पहले से कर रहे हैं उसको भी जो करते जाएं और इसको जो है शुरू में साइड बिजनेस की तरह जो है इसको ध्यान दे करके करें, क्योंकि यह दीर्घकालीन है और इसमें जो है साल भर के बाद ही जो है हमको कुछ लाभ हो सकता है। सर आप इस कार्य को कहाँ तक उचित समझते हैं, इस बारे में बताएंगे अपने भाइयों को। आनंद जी, इस कार्य को तो मैं बहुत उचित समझता हूँ बेरोजगार भाइयों के लिए, और यह कार्य जो है स्वयं मुझे बहुत पसंद है, क्योंकि दूसरों का कार्य करके जो है मैंने बहुत देखा है। हम जब दूसरों का कार्य करने जाते हैं, देश परदेश जाते हैं, तो परदेश में क्या होता है कि पैसे तो मिलते ज़रूर हैं, लेकिन काम के चक्कर में जो है हम अपने परिवार से, अपने बच्चों से बहुत दूर जो है हमको रहना पड़ता है। तो मेरे मन में ये विचार आया है कि दूसरे का काम न करके स्वयं का यदि कोई रोज़गार जो है सृजन किया जाए तो उससे जो है स्वयं का तो फ़ायदा होगा ही होगा, साथ साथ जो है हम अपने आस पड़ोस के जो हमारे बेरोज़गार युवा भाई हैं उनको भी जो है हम अपने साथ रख करके और कुछ काम धंधे पर जो है उनको लगा सकते हैं, ताकि जो फ़ायदा हम कमाएं उससे जो है थोड़ी मात्रा में वे भी जो है हमारे साथ रह करके और कमा सकें। सर एक और क्वेश्चन आया था हमारे भाइयों द्वारा कि बकरियों के खान पान का ध्यान हम कैसे रखें सर, तो उसकी जानकारी देंगे आप। आनंद जी घुमा लेंगे भाई। आनंद जी, बकरियों का जहाँ खान पान का प्रश्न है तो मेरा जो पर्सनल अनुभव यही है कि बकरियों को जो है यद्यपि हम फार्म में रखें ज़रूर, मगर एक निश्चित समय में जो है सुबह जैसे अपन बाहर उनको नहीं चराने के लिए भेज सकते, घुमाने के लिए, तो कम से कम 3 बजे के बाद जो है 3 से शाम को 5 बजे 5:30 बजे तक हमको दिन में जो है एक बार घर में पोषण आहार खिलाने के बाद भी जो है दाना खिलाने के बाद भी जो है हमें उनको टहलाने के लिए 2-3 घंटे जो है मैदान में लेकर के जाना ही चाहिए। और घुमाने फिराने से ये रहता है कि बकरियों के जो स्फूर्ति रहती है वो बनी रहती है, और साथ साथ जो है फीडिंग की जो शक्ति होती है उनकी वो जो है उनमें तीव्र गति से आती है। अच्छा सर, हमारे सामने कि हम शुरुआत जो है गोट फार्मिंग शुरुआत कितने से करें सर, तो उसके बारे में आप जानकारी देंगे। आनंद जी, गोट फार्म शुरुआत करने की बात मैंने जो है शायद पिछले वीडियो में भी बताया था कि आदमी चाहे तो 1 से भी कर सकता है, 5 से भी कर सकता है, 10 से भी कर सकता है, इससे ज़्यादा से भी कर सकता है। लेकिन मेरा जो है किसान भाइयों को, मित्रों को जो है यही सलाह दूंगा कि आप जो है जब गोट फार्मिंग की शुरुआत करें तो जितना कम से कम में हो सके उतने से शुरुआत करना चाहिए, क्योंकि जो है जब तक अपने को कार्य का सही ढंग से अनुभव नहीं होगा, तो जब तक अनुभव प्राप्त नहीं करते हैं अपन, तब तक जो है मेरे हिसाब से ज़्यादा गोट फार्मिंग बकरियों की मात्रा जो है ज़्यादा बढ़ा करके शुरुआत करने की मैं जो है सलाह नहीं दूंगा, क्योंकि उसमें जो है शुरू में तरह तरह की परेशानियां आती हैं। तो उसमें जो है बकरियों का मरने का डर और बीमार होने का डर, और सही ढंग से रख रखाव यदि नहीं कर पाए तो उनके जो बच्चे होते हैं छोटे छोटे वो भी जो है मर सकते हैं। इसलिए मैं जो है दोस्त भाइयों मित्रों को अपने यही सलाह दूंगा कि आप जो है शुरुआत में 5 बकरी, 10 बकरियाँ या फिर अधिकतर 20 बकरियाँ से ही जो है चालू करें। अच्छा सर, हाँ तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद राजेश जी। आपने अपने दोस्तों भाइयों की समस्याओं के जिस तरह समाधान किए, उन्होंने जो क्वेश्चन पूछे थे उनको आपने कितनी अच्छे तरीके से जानकारी दिया, उनकी समस्या का समाधान किया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और उम्मीद करता हूँ अपने दोस्तों भाइयों बहनों से कि उनको ये वीडियो भी पसंद आएगा। पिछली बार की वीडियो की तरह आप इस वीडियो को भी उतना ही रिस्पॉन्स देंगे जितना कि पिछले वीडियो को मिला था। तो राजेश जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ आनंद जी, आपका जो है कनास वीडियो की ओर से आप आए और आपने जो है हमें अपना बेशकीमती समय दिया, इसके लिए जो है मैं कनास वीडियो और आपका जो है तहे दिल से आभारी हूँ। और जो मेरे दोस्त मित्र जो मुझे अभी देख रहे हैं, मैं जो है उनका भी बहुत बहुत जो है धन्यवाद दे रहा हूँ कि उन्होंने जो है मेरी पिछली वीडियो को जो है बहुत सराहा और फ़ोन के द्वारा मेरी हौसला अफजाई की कि सर आप जो कर रहे हैं बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, इसको जो है करते रहिए कंटिन्यू।